हेलो मैम, वेलकम बैक टू चैनल टू फैशन। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं द ऑल न्यू रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 का एक वॉक अराउंड रिव्यू। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहना। वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब। उसके अलावा आप इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं, आपको आईडी स्क्रीन पे दिख रही होगी। सबसे पहले ये वाला कलर के बारे में बात करें, स्टेल्थ ब्लैक रहने वाला है। इसकी आप अभी लाइट देख सकते हैं। आपको इसके अंदर 3 लाइट मिलेंगी, हेलोजन हेडलैम्प्स आपको मिलेंगे आगे, और क्रोम फिनिश आपको मिलेगी हेडलैम्प के सराउंडिंग में। यहाँ पर अगर आप देखिए, यहाँ पर आपको ब्लिंकिंग हेलोजन इंडिकेटर्स मिलेंगे। एलईडी अभी तक नहीं है इसके अंदर। यहाँ अगर आप देखोगे, यहाँ पर आपको जो है एलॉय व्हील्स मिल जाएंगे रॉयल एनफील्ड की, पर ये आपके सिर्फ और सिर्फ स्टेल्थ ब्लैक और गन मेटल ग्रे में आएंगे। और उसके अलावा इस बार की आप स्टेल्थ ब्लैक की स्कीम देख सकते हैं कि कैसी थीम रखी है इन्होंने। रॉयल एनफील्ड की बैजिंग आपको सिल्वर कलर में मिलेगी। यहाँ पर आपको न्यू क्लासिक का लोगो मिल जाएगा, एंड ऐसा कुछ आपको जो है न्यू इंजन मिलता है। और यहाँ पर आपको जो है फुट रेस्ट और लीवर मिल जाता है आगे। इसके अलावा अगर हम पीछे से थोड़ा सा देखें बाइक को, तो पीछे से ऐसी कुछ अब न्यू क्लासिक 350 रहने वाली है, जिसमें से अगर आप पहले देखें तो यहाँ पर आपको रॉयल एनफील्ड की स्टिकरिंग मिल जाती है वाइट कलर के ऊपर, जो कि ब्लैक के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। पीछे आपको कुछ ऐसे दिख जाती है इसकी ब्रेक लाइट, और उसके साथ में हेलोजन इंडिकेटर। आपकी जो पीछे ब्रेक लाइट है वो अभी भी हेलोजन ही रहने वाली है, अभी तक एलईडी नहीं है। इसके अलावा अगर हम देखें तो पीछे वाले पे इसके अंदर ड्यूल चैनल एबीएस आता है स्टेल्थ ब्लैक में। अगर आप देखें तो पीछे आपको एलॉय व्हील मिलेंगे और ट्यूबलेस टायर इसके अंदर रहने वाले हैं। इस बार एलॉय का थोड़ा सा डिज़ाइन भी बदला है। एग्जॉस्ट अभी आप देख सकते हैं, और एग्जॉस्ट नोट आपको वीडियो के एंड में मैं एक बार आपको दिखा दूंगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू जे सीरीज इंजन, जो कि ऑफर हुआ जाता है मेटियोर में भी। तो मेटियोर और क्लासिक दोनों का मिक्सचर अगर हम करें तो नई वाली क्लासिक बनती है। ऐसी कुछ इस बार थीम रहने वाली है रॉयल एनफील्ड स्टेल्थ ब्लैक क्लासिक 350 की। इस बार आपको बीच में ब्लैक के ऊपर जो है वो रेड स्ट्राइप देखने को मिलती है। ऐसी कुछ सीट्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगी मुझे पुरानी वाली क्लासिक से। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका हैंडल बार, यहाँ पर आप इसका जो है मिरर देख सकते हैं, और यहाँ पर आप दूसरी तरफ स्विचेस देख सकते हैं। और उसके अलावा जो है आप देख सकते हैं वहाँ पर आपको क्लच मिल जाता है इसका, और दूसरी जो पहले दिखाया था वो आपकी ब्रेक थी। यहाँ पर आपको फिर से रियर व्यू मिरर मिल जाता है आपको लेफ्ट साइड का। ऐसा कुछ आपको अब देखने को मिलता है न्यू क्लासिक का इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर, जिसके अंदर अब फाइनली फ्यूल इंडिकेटर डाल दिया है, जिसके अंदर आपको जो है फ्यूल का पता चलता है कि कितना फ्यूल उसके अंदर रहने वाला है। ऑडोमीटर आप देख सकते हैं किलोमीटर एंड माइल में मिल जाता है। बीच में आपको छोटा सा जो डिजिटल दिख रहा है उसके अंदर आपको फ्यूल का पता चल जाएगा। इसके अलावा अभी मैं आपको जो है आगे से एक बार फिर से दिखा देता हूँ ये वाली क्लासिक। तो ये वाली जो है ये अभी हमने आपको दिखा दी क्लासिक 350 स्टेल्थ ब्लैक। अब हम बढ़ते हैं आगे गन मेटल ग्रे कलर के ऊपर। गाइस अगर हम गन मेटल ग्रे कलर देखें तो इस बार आपको गन मेटल ग्रे थोड़ा ऐसा दिखने वाला है। मैट फिनिश में स्टेल्थ ब्लैक और गन मेटल ग्रे रहने वाले हैं, और सीट्स का आप कलर भी देख सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं इसकी अभी प्राइसिंग की हम बात कर लेते हैं, प्राइस इसका जो है 1.84 लाख से लेके 1.51 लाख तक कंपनी ने जो है एक्स शोरूम प्राइस रखा है। ऑन रोड आपका ये जो है 2.10 से शुरू हो जाती है। और अभी जो क्रोम मॉडल है सबसे टॉप, उसका जो है प्राइसिंग ऑन रोड अभी तक रिवील नहीं हुआ है जब हम ये वाली वीडियो बना रहे हैं। गन मेटल ग्रे आप स्टार्टिंग में जो है देख सकते हैं, आगे से ऐसा कुछ दिखता है। ऐसा कुछ इसका इंजन रहने वाला है क्लोजअप लुक में। मेटियोर वाला आपको इस सेम इंजन मिलेगा, जो कि अपने आप में एक जो है बहुत ज़्यादा अच्छा इंजन है, जो कि वो ऑलरेडी हमने जो है चलाया भी हुआ है। यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको फिर से इसका जो है ब्रेक्स मिल जाती है और गियर भी मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लासिक का न्यू लोगो मिल जाता है, और इस बार गन मेटल के साथ जो है ब्लू कलर की जो है कॉम्बिनेशन बनाया है, और ब्लू एंड ग्रे कलर को इस बार जो है मिला के आपका जो है गन मेटल ग्रे बोला जा रहा है। आपको कुछ जो है चॉकलेट कलर्स की मिल जाती है, ऐसी कुछ टैन कलर की सीट्स इसकी, जो कि इस बार मुझे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगी एज़ कम्पेयर टू दी ओल्ड क्लासिक 350। और अभी आप देखो ऐसी ही कुछ आपको सीट्स मिलती हैं पीछे से। अभी मैं आपको ठीक से एक बार दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आप देखो कि पीछे से आपको फिर से अभी लाइट्स में दिखा देता हूँ। ऐसी कुछ लाइट मिलेगी जिसके अंदर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाएगा बीच में, और सराउंडिंग में ये जो है वो रेड कलर की लाइट जलने वाली है। यहाँ पर आपको हेलोजन इंडिकेटर्स मिल जाएंगे, सेम जैसे आगे मिलते हैं वैसे ही मिलते हैं रेट्रो लुक्स के साथ, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं आपको इस बार क्लासिक में। इसके अलावा मैं इसकी तब तक आपको थोड़े वेरिएंट्स भी बता देता हूँ। इसके अंदर आपको जो है
एक आपका सिंगल चैनल एबीएस, ड्यूल चैनल एबीएस स्टैंडर्ड वेरिएंट, फिर उसके बाद आपको स्टेल्थ सिग्नल, स्टेल्थ ब्लैक, और फिर उसके बाद गन मेटल ग्रे, एंड टॉप एंड जो है वो क्रोम कलर के रहने वाले हैं। ऐसा कोई एडिशन नहीं है, बस ये जो है कलर के जो है एक्स्ट्रा पैसे आपको लग जाते हैं इसके अंदर। फिर से आप देख सकते हैं साइड से इसका इंजन और इसका जो है अब क्लासिक की जहाँ पर आपको न्यू लोगो मिलता है वो कैसा दिखता है, ऐसा कुछ आपको एग्जॉस्ट पाइप देखने को मिलता है। यहाँ आप देख सकते हो फिर से इसके लीवर्स आपको मिल जाते हैं। थोड़ा सा हम और ऊपर बढ़ेंगे, इसका आपको टैग मिल जाता है, और इस बार आपको न्यू फ्यूल लिड देखने को मिलती है यहाँ पर, जो कि आपकी जो है डायरेक्टली ऐसे नहीं खुलेगी। आप अगर देखें तो देखिए आप ऐसे नहीं खुल रही है, आपकी जब की लगेगी बाइक में तभी खुल सकती है, उसके बिना ये जो है नहीं खुलेगी, जैसे ओल्ड वाली के अंदर एक खुल जाती थी। यहाँ पर आपको जो है फिर से आप देख सकते हैं किल स्विच मिल जाता है, हैजर्ड लाइट का इस बार स्विच भी इसके अंदर डाल दिया गया है। नीचे आपको ये हैजर्ड लाइट का स्विच मिलता है, अभी ये ऑफ है, ऐसे करूंगा तो हैजर्ड लाइट ऑन हो जाएगी इसकी। हैजर्ड लाइट का मतलब होता है आपके चारों इंडिकेटर जलने लग जाते हैं। ये आपको रियर व्यू मिरर मिल जाता है, फिर से आप देख सकते हैं ये आपको दूसरी साइड के कंट्रोल आप अभी अभी स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पर आपको हॉर्न और इंडिकेटर और पास लाइट मिल जाती है। अभी मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ ये वाले। और ऊपर अगर हम देखें यहाँ पर आपको मिल जाता है फिर से रियर व्यू मिरर। ऐसा कुछ आपको इसका ऑडोमीटर रहने वाला है, जैसे मैंने आपको बताया था। आपको ऊपर स्पीडोमीटर मिल जाता है, आपको साइड में मिल जाते हैं इसकी की डालने के लिए, बीच में आपको इसका फ्यूल मीटर जहाँ पर आपका आएगा वो मिल जाएगा, और साइड में आपको रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 लिखा हुआ मिल जाता है। और इसके अलावा मैं आपको इसका एक बार पूरा हैंडल बार दिखा देता हूँ। काफ़ी ज़्यादा मुझे जो है ये पुरानी वाली से अच्छी लगी बाइक। तो गाइस ये थी आज की एक छोटी सी वीडियो। इसके इस बाइक के और भी कलर्स पे हमने वीडियोस बनाई है, और आज हम बनाने भी वाले हैं इसका एक बार टेस्ट राइड रिव्यू भी हम लाएंगे। उसके लिए आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन पे करके ऑल पे कर दीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक करके एक कमेंट कर देना। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, आईडी आपको स्क्रीन पे मिल रही होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।